بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں 92.8 ود سعدیہ افضال۔ ناظرین، سندھ میں خصوصاً کراچی میں جہاں سیاسی تبدیلیوں کی بات ہو رہی ہے، بالخصوص ایک جماعت کو لے کر، متحدہ قومی موومنٹ کو لے کر، وہیں پر سندھ کے پولیس کے محکمے میں بھی اعلیٰ سطح کی تبدیلی نظر آ رہی ہے۔ غلام حیدر جمالی کو آئی جی سندھ کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا ہے۔ ان پر جو الزامات ہیں اس کی فہرست کافی لمبی ہے۔ اس میں یہ کہا گیا کہ غیر قانونی بھرتیاں کی گئی ہیں اور پولیس فنڈز میں خرد بورڈ کے الزامات بھی ان پر لگائے گئے ہیں۔ عدالت کے اندر جو تحقیقاتی کمیٹی نے اپنی فائنڈنگز پیش کی ہیں، اس میں بہت اہم شواہد سامنے آئے، جس کے بعد عدالت نے یہ بھی کہا کہ ان تحقیقات کے ہوتے ہوئے اور ان الزامات کے ساتھ کیا آئی جی کو اپنے عہدے پر رہنا چاہیے، اور اس کے نتیجے میں آج ہم نے یہ دیکھا کہ برطرف کر دیا گیا ہے غلام حیدر جمالی صاحب کو، اور اعلیٰ عدلیہ کی جانب سے نیب کو بھی یہ کہا گیا ہے کہ وہ پولیس کے محکمے میں جو مبینہ کرپشن ہے اس کی بھی تحقیقات کریں، ان تمام الزامات کو بھی دیکھیں۔ مختلف اوقات میں ہم نے دیکھا کہ جب غلام حیدر جمالی صاحب آئی جی کے عہدے پر فائز رہے تو ان کے معاملات عدالت کے ساتھ بھی ہمیں نظر آتے رہے، بلکہ ایک مقدمے میں جو کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا مقدمہ تھا، اس پہ تو ان پر اور پولیس کے اعلیٰ افسران پر فرد جرم بھی عائد ہو چکی ہے، اور بالآخر ہمیں اے ڈی خواجہ، جن کی شہرت کافی اچھی بھی بتائی جاتی ہے، ان کی صورت میں سندھ کے ایک نئے آئی جی جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں۔ اب کیا بہتری آئے گی ان کے آنے سے، یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن ساتھ ساتھ آج کے پروگرام میں یہ بھی سوال اٹھانے کی کوشش کریں گے کہ گزشتہ دنوں رینجرز کی عدالت میں سبمٹ کرائی جانے والی رپورٹ جو زیر بحث بھی رہی، جس کے حوالے سے جسٹس شیخ عظمت صاحب نے خود یہ کہا تھا کہ رینجرز کی جو رپورٹ ہے وہ اٹ سیلف ایک چارج شیٹ اگینسٹ پولیس، جو پولیس کی کارکردگی رہی ہے، جو اعتراضات رینجرز کی جانب سے پولیس کی تفتیش کے حوالے سے، وہاں میرٹ نہ ہونے کے حوالے سے، بھرتیاں غلط ہونے کے حوالے سے کیے جاتے رہے ہیں، کیا ان اعتراضات میں بھی کمی آئے گی؟ آج کے پروگرام میں یہی بات ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے ساتھ تھوڑی دیر میں اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہوں گے ڈاکٹر ارباب غلام رحیم، سابق وزیر اعلیٰ سندھ۔ ہمیں حیدرآباد میں جوائن کریں گے مولا بخش چانڈیو صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور مشیر اطلاعات سندھ۔ کراچی میں ہمارا ساتھ دے رہے ہیں فیصل واڈا صاحب، سینئر رہنما ہے پاکستان تحریک انصاف کے، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اور ہم آغاز کریں گے پروگرام کا، ہمارے کورسپونڈنٹ ہیں 92 نیوز کے کراچی سے بابر سلیم، ان سے یہ مختلف اوقات میں اس کیس کو دیکھتے بھی رہے ہیں، اسٹوری کو کور بھی کرتے رہے ہیں۔ السلام علیکم بابر۔ وعلیکم السلام۔ بابر، پہلے تو اس سٹوری کے حوالے سے میں چاہوں گی کہ آپ میرے ویورز کو تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتائیں، اور اے ڈی خواجہ صاحب جن کا نیا نام آیا ہے، جنہوں نے باقاعدہ طور پر ذمہ داریاں بھی اب سنبھال لی ہیں آئی جی سندھ کے عہدے کی، ان کے حوالے سے بھی ذرا اپ ڈیٹ کیجیے گا۔ سادی صاحبہ، پہلے تو جو سندھ کے رہائشی ہیں انہیں شاید اب شکر ادا کرنا چاہیے خدا کا کہ ایک کرپشن کا باب بند ہوا ہے سندھ پولیس میں۔ آئی جی، سابقہ آئی جی سندھ غلام حیدر جمالی نہ صرف کرپشن کے معاملات میں بے انتہا ہم کہیں کہ لوگوں کے ہاتھ سے نکل چکے تھے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پولیس افسران کی ٹرانسفر پوسٹنگ اور ہر وہ شخص جو کہ ایمانداری کے ساتھ اپنا کام سر انجام دینا چاہتا تھا اس کی راہ میں روڑے اٹکانے میں پیش رہتے تھے۔ دوسری جانب اے ڈی خواجہ، جن کا اصل نام اللہ ڈینو خواجہ ہے، ایک اچھی شہرت کے افسر ہیں، ایماندار افسر سمجھے جاتے ہیں، اور غلام حیدر جمالی کے خلاف جو انکوائری کی گئی ہے، جس میں تمام کرپشن سامنے لائی گئی ہے، اس کمیٹی کے یہ ممبر ہیں۔ بالکل رہے، ٹھیک۔ اچھا، یہ جو آپ نے کہا، ایک آپ نے کہا کرپشن کا باب جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے غلام حیدر جمالی کے اس عہدے سے برطرف ہو جانے کے بعد، ماتحت افسران کے جو شکایات آپ کہتے ہیں وہ مختلف اوقات میں سامنے جو آتی رہی ہیں، وہ کیا تھی بیسکلی کہ غلام حیدر جمالی صاحب کام نہیں کرنے دیتے، یا مسائل کیا تھے انہیں؟ جی دیکھیے، سندھ پولیس میں کرپشن کرنے کا ایک بڑا خاص طریقہ ہے۔ ایک خفیہ فنڈز الگ ہوتے ہیں آئی جی کے پاس، اس کے علاوہ سندھ پولیس کے ویلفیئر کا فنڈ الگ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ویپن پرچیزنگ ہے اس کا فنڈ الگ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ نیا فنڈ 21 کروڑ روپے دیے گئے تھے سندھ پولیس کو کہ وہ جو تفتیش کرتے ہیں ماتحت افسران، ان کو وہ پیسوں کی جو کمی کا سامنا ہوتا ہے اس کو کسی طریقے سے پورا کیا جائے۔ موصوف نہ صرف یہ 21 کروڑ روپے ہضم کر گئے، بلکہ اس کے ساتھ جو ویلفیئر کا فنڈ تھا وہ پیسہ بھی کھا گئے، یعنی کہ عام پولیس کانسٹیبل کسی اپنا علاج کرانے کے لیے پولیس کی مدد اگر اس کو درکار ہو مالی طور پر تو وہ اس کو نہیں مل پا رہی تھی۔ اس کے ساتھ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ ڈاکٹر آفتاب پٹھان ہیں، آفتاب پٹھان صاحب ایک ایماندار افسر سمجھے جاتے ہیں، ڈی آئی جی لڑکانہ ان کو لگا دیا گیا ہے، وہ جب تک کراچی میں رہے
उनको आईजी सिंध ने सुकून से काम नहीं करने दिया। ये मैं सिर्फ एक मिसाल बता रहा हूँ, ऐसी कोई सैकड़ों मिसालें मेरे पास मौजूद हैं जिसमें आईजी सिंध ने हर ईमानदार अफसर को उसके ओहदे से हटाया, और उसका रीजन सिर्फ ये था कि जिस ब्रांच को फंड जाता था, आईजी की फरमाइश ये होती थी कि ये फंड में खुर्दबुर्द करें और वो पैसा जो है वो गुलाम हैदर जमाली साहब को पहुंचाएं और उसके जरिए फिर उस आला ठीक है। एक तो ये करप्शन के हवाले से, माली करप्शन के हवाले से आपने कहा, और खुफिया फंड जो है वो हड़प कर दिया गया, मातहत अफसरान को ये शिकायत रही, ये तमाम चीजें क्या ये खुद से कर रहे थे या किसी कहीं पर सियासी मुदाखलत थी या किसी की ईमा पर कर रहे थे? देखिए, इनकी तैनाती ये बहुत सारी दुनिया जानती है कि पीपल्स पार्टी की आला कयादत के मंजूर नजर अफसर थे ये, और बाज़ मामलात पर अब सिंध हुकूमत को भी बायपास कर जाते थे। महकमा दाखला को घास ना डालना आईजी सिंध की सरिश्त बन चुका था। पीपल्स अच्छा। पार्टी की आला कयादत की फरमाइश पर इनको आईजी लगाया गया था, और बाज़ मामलात यकीनी तौर पर वाजे हैं कि ये आला सियासी मुदाखलत के बायस ही इतने अरसे तक आईजी सिंध के ओहदे पर बरकरार रह सके, वरना इतनी करप्शन के बाद। मतलब अगर हम पीपल्स पार्टी की बात कर रहे हैं तो पीपल्स पार्टी की आला कयादत में फिर बिलावल भुट्टो साहब तो हो नहीं सकते, आसिफ जरदारी साहब की तरफ आपका इशारा है? जी बिल्कुल, इसी तरह है, आसिफ अली जरदारी साहब के मंजूर नजर समझे जाते हैं ये, उन्हीं की ख्वाहिश पर, उन्हीं की ईमा पर इनको आईजी सिंध लगाया गया था, और कई ऐसे काम इन्होंने पीपल्स पार्टी की आला कयादत के कहने पर किए हैं जो शायद आईजी सिंध की पोस्ट को जेब नहीं देते। इसमें सिर्फ पैसा कमाना नहीं है, इसमें तफ्तीशों में रोड़े अटकाना भी शामिल है, इसमें जीआईटीज को डिले करना भी शामिल है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बाबर सलीम, ये हमें अपडेट कर रहे थे क्योंकि इन्होंने बहुत क्लोजली इस केस को मॉनिटर भी किया है। फैसल वाडा साहब, आपकी तरफ आते हैं, आप क्या समझते हैं कि सिंध में पुलिस जैसा इदारा, अगर केपीके की बात करें तो वहां इमरान खान साहब दावा करते हैं कि पुलिस को हमने बेहतर कर दिया, पंजाब में पुलिस किन किन हवालों से मशहूर है ये भी किसी से ढका छुपा नहीं, सिंध में आईजी के ओहदे पर रहने वाला शख्स, उनके बारे में आपने सुन लिया हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट क्या बता रहे थे, अब आईजी चेंज कर देने से कितनी तवक्कुआत हैं सिंध के लोगों को कि वाकई में पुलिस के महकमे में बेहतरी कुछ आने की तवक्को है, और खासकर जो माली बदउनवानियां की जाती रही हैं और फिर साथ साथ जीआईटीज ना बनाना और तफ्ती में रोड़े अटकाना जो कि रेंजर्स का भी एक उनकी तरफ से भी तहफुजात रहे हैं। बहुत शुक्रिया सादिया साहब। देखिए जी, सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा बैकग्राउंड दे दूं कि इस आईजी के खिलाफ सबसे पहली आवाज आपके टीवी चैनल और बाकी टीवी चैनल्स में 6 महीने पहले सबसे पहले आवाज मैंने उठाई थी, और बहुत जोर तरीके से उठाई थी, और उसका रीजन ये था कि जो आपके कॉरेस्पॉन्डेंट ने बात बताई वो बिल्कुल ठीक बात है कि इन्होंने जीआईटीज में लोगों का जुल्म ढाया, वो बेईमान अफसर लगाए जो मुजरमों को बचाने में काम आते हैं, करप्शन इन्होंने माली की, उसको हमने इंडिकेट किया, कई दफा किया मीडिया के ऊपर, इन्होंने आफ्ताब पठान साहब की बात की, आफ्ताब पठान साहब बिल्कुल ईमानदार आदमी, ये वही आफ्ताब पठान साहब है जिन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट की कि डाकू भर्ती किए जा रहे हैं सिंध हुकूमत की तरफ से पुलिस के अंदर, डीआईजी सुल्तान ख्वाजा हैं, उनको इन्होंने ट्रांसफर करते रहे। सुल्तान ख्वाजा बहुत ईमानदार, बड़ी जबरदस्त रेपुटेशन के आदमी है, बड़े पुराने सीजेंट ऑफिसर हैं, पीएसपी ऑफिसर हैं, फिर यही इन्होंने काम किया डॉक्टर अमीर शेख के साथ, जबरदस्त पीएसपी ऑनर्स चोरस का वहां मिले हैं, उनको ट्रैफिक में लगा दिया कॉम्पिटेंट आदमी को, मुनीर शेख साहब जबरदस्त काम कर रहे थे, ईमानदार है, स्पॉटलेस आदमी है, उनको हैदराबाद ट्रांसफर कर दिया, खालिक शेख है उनके साथ ये किया। तो मैं आपको ये फहरिस्त बता रहा हूं, इसमें अभी बहुत सारे अच्छे अफसरों के नाम मैंने अभी आपको नहीं दिए, तो वो लोग हैं जिन्होंने बहुत सीवियरली सफर किया, एडी ख्वाजा साहब उसके अंदर खुद हैं, और एडी ख्वाजा साहब की शोहरत सबको पता है कि बड़े सही, यानी आप ये कह रहे हैं कि गुलाम हैदर जमाली के एडी ख्वाजा साहब के साथ भी इसी तरह के ताल्लुकात रहे हैं, यानी वो मामलात खराब ही रहे हैं उनके साथ भी? बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। और दूसरा, जो लीडरशिप के मंजूर नजर तो ये थे ही थे, लेकिन उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो लीडरशिप के करीब दोस्त थे, जो कॉन्ट्रैक्ट्स और परचेजिंग में इन्वॉल्व थे, स्पेशली एपीसी की परचेजेस में, उनको फैसिलिटेट किया इस आईजी ने बाईपास करके सबको, और उन पुलिस की परचेजेस के ऊपर नोट लिखे हुए ईमानदार अफसरों के कि नैब इंक्वायरी रिक्वायर्ड ऑन द सब्जेक्ट, नैब इंक्वायरी रिक्वायर्ड ऑन द सब्जेक्ट, उनको परचेज कमेटियों से निकाल दिया गया, दूसरों को लाया गया। जरदारी साहब के हवाले से जो बात की वो उसका जवाब तो मैं फैसल साहब चांडियो साहब से लूंगी, लेकिन मुझे इस्लामाबाद में डॉक्टर अरबाब गुलाम रहीम साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं, साबिक वजीर आला सिंध हैं, सीनियर सियासतदान हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। डॉक्टर साहब आप क्या कहेंगे, आज एक
सिंध के पुलिस के महकमे में आला सतह की हमें तब्दीली नजर आई है और कोई छोटे मोटे इल्जामात बरतरफ किए जाने वाले आईजी पर नहीं रहे हैं, काफी संगीन इल्जामात हैं। अदालत खुद उन एपकों की तहकीकात का भी कह रही है, आपको कितनी बेहतरी की उम्मीद है नए आईजी के आ जाने से? देखें जी, मैं तो इस बात को यूं कहूंगा कि काश ये पहले किया जाता, जब चीमा साहब को पोस्ट किया जा रहा था यहाँ से, वो भी डेड ऑनेस्ट आदमी और यहाँ पंजाब से उनका ताल्लुक था, वहाँ उनके उनका किसी से ताल्लुक नहीं था, वो जहाँ भी रहे हैं वो हमेशा ईमानदार, वो अभी रिटायर भी हो गए जी। तो उस वक्त भी मियाँ साहब डिसीशन लेके फिर उन्होंने वापस किया, काश उस वक्त करते, पहले से ही जब चीज़ों का पिछले टेन्योर से पता था कि यहाँ क्या हो रहा है। और उस वक्त जो पहली एपीसी हुई थी, एपेक्स कमेटी जब हुई थी, तो उसमें सारी चीज़ें पॉइंट आउट हुई थी, एपीसीज की चीज़ें और बाकी चीज़ें। तो उस वक्त ये कह के कि जी प्रांशल ऑटोनॉमी है, ये है, तो आज कहाँ की प्रांशल ऑटोनॉमी, आज क्यों पोस्ट किया गया? और ये जब मजबूर हो जाते हैं फिर करते हैं, काश ये पहले करते और चीज़ों को नज़र आ रही थी। और ये एक इकाई है फेडरेशन की, अगर सही नहीं चल रही है तो फेडरल गवर्नमेंट का ही काम है उसको मॉनिटर करना, चेक करना कि किधर जा रहे हैं, तो उस वक्त नहीं किया, काश अगर करते। और ये जो एडी ख्वाजा साहब, ये लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये दूसरी सर्विस के हैं, फलाएं फलाएं, चलें किसी सर्विस के भी, उनके करप्शन का तो उनके ऊपर इल्ज़ाम नहीं। और ये खुद अब्दुल्ला शाह साहब के जो है ना PSO रह चुके हैं, ये खुद उनके साथ भी रहे हैं, मगर ये बंदे अच्छे हैं। आपके जो हैं अब्बासी साहब, वो अब्दुल्ला शाह साहब के PSO रह चुके हैं, बाकी भी मैं तो समझता हूँ कि पॉलिटिकली या मेंटली इनके साइड के लोग हैं, मगर अच्छे लोग हैं। लेकिन जो गुलाम हैदर जमाली साहब पे जो इल्जाम लगता रहा, और अभी भी हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट भी उसकी बात कर रहे थे, फैसल वाडा साहब भी बात कर रहे थे कि जी पीपल्स पार्टी की कयादत के मंजूरे नजर थे, जो करते थे उनकी माफ करते थे। कुछ अफसर हैं जो जवाब देते हैं, नहीं करते तो उनकी पोस्टिंग नहीं होती। कुछ अफसर हैं बेचारे मजबूर, 5 साल से उन्होंने समझा कि ऐसे ही चलता रहेगा और यही हुकूमत है और ऐसे ही चलेगा, जमहूरियत अब आ गई है, छा गई है, तो अब जो मर्जी ये करें, इन्होंने भी यही समझा तो ये करते रहे। और अफसर मजबूर थे, ये कमज़ोर अफसर है। अच्छा। और मैं तो उनको शुरू से जानता हूँ, कमज़ोर अफसर है, SP हमारे ज़िले में रहे, जो कमज़ोर अफसर है, फिर वो जो ऊपर से कराते रहे वो करता रहा। इसमें अपना भी उसने जब देखा कि दूसरों के लिए मुझे करना पड़ रहा है तो खुद भी किया होगा इसने, मगर APC लेवल पे जो चीज़ें की हैं उसमें इसका अकेले का शेयर नहीं होगा। अच्छा, और भी लोग इन्वॉल्व होंगे उसमें, ऐसे नहीं है कि APC की परचेजिंग में एक बिल्कुल कंडेम किस्म की गाड़ियां लाई गई जो यहाँ के आपके वहां से जहां भी बनती हैं वहां से जो मिलती थी उससे पता नहीं कितने गुना कीमत में। और जब पहली दफा लियारी में ये गैंग वार के उसमें गए तो सामने से गोलियां गुजर गई, मेरे ख्याल में कुछ पुलिस वाले मरे भी सही। तो इसी पॉइंट पे जो एपेक्स कमेटी हुई उसमें बात हुई, मगर वहां से ना फेडरल गवर्नमेंट ने कुछ किया, और ये हमेशा फेडरल गवर्नमेंट का राइट रहता है कि IG चीफ सेक्रेटरी इस किस्म के अफसर फेडरल गवर्नमेंट देती है। ये प्रांशल ऑटोनॉमी, जो प्रांशल ऑटोनॉमी हमारे कौम परस्त भी अभी तौबा करते हैं कि ये प्रांशल ऑटोनॉमी हमने नहीं मांगी थी कि जो मर्जी है करें, करप्शन करें, इंतकाल। लेकिन आप जिस तरह से बात करें तो फिर एक बहुत अहम सवाल यहाँ पर यह भी होता है कि जो ये तहकीकात के लिए कहा गया है गुलाम हैदर जमाली और इनके साथ जो आला अफसरान के नाम शामिल हैं, क्या उन तहकीकात में इस डिपार्टमेंट से हट के, इन अफसर पुलिस अफसरान से हट के कुछ और लोगों के नाम भी सामने आ सकते हैं? इस पर भी बात करेंगे, चांडियो साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, जरदारी साहब के हवाले से जो बात हुई उसका भी उनसे जवाब लेंगे आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। जी वेलकम प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। चांडियो साहब, जो हमारे जज साहिबान के, 2-3 जज साहिबान के जो बयानात आए हैं वही मैं आपके सामने सवाल की सूरत में रखती हूँ। ये जो मामला हो रहा था अमन अमान का, और खासकर जब रेंजर्स की रिपोर्ट दाखिल कराई गई अदालत के अंदर, तो जस्टिस शेख अजमत ने कहा कि जी जो रेंजर्स की रिपोर्ट है वो चार्जशीट है खुद पुलिस के खिलाफ। फिर जस्टिस अमीर हानी का बयान मेरे सामने है कि जी ला इल्म IG को क्या रहने का हक होना चाहिए। चीफ जस्टिस साहब कहते हैं कि जी मुल्क में बैक वक्त 2 हुकूमतें चल रही हैं जिससे मुल्क में अमन व अमान का बेड़ा गर्क हो रहा है। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये तमाम चीजें क्या जब तक अदालत में नहीं जाती, अदालत के नोटिस में नहीं आती, अदालत इन पर कार्रवाई शुरू नहीं करती, क्या हमारी हुकूमतों को इस चीज का एहसास नहीं होता? और सुप्रीम कोर्ट के दीगर जज साहबान का है, उन्होंने रिमार्क दिए और उन्होंने कुछ बातें की हैं। अब मेरे लिए मुनासिब अब नहीं कि मैं उन पर बातचीत करूं। ये सारी बातें
आप उन पर उनसे वापस जो बातें वो कर रहे हैं। रेंजर की रिपोर्ट अपनी जगह पर एथिक्स कमेटी में भी आती रही है और आईजी भी जो रिपोर्ट पेश करते रहे उससे भी इत्मीनान का एहसास होता है और पूरा दौर उनका इतना बुरा नहीं और क्राइम के हवाले से तो इत्मीनान बख्श सूरत हाल रही है उनके जमाने की। हो सकते हैं कोई गलतियां हो, बदनवाली की बातें चल रही है, मैं ज्यादा बात अभी नहीं करता, वो उनका तबादला हो गया है और कोर्ट से भी अभी मैं बात नहीं कर सकता। लेकिन एक गौरतलब बात जरूर है जो मैं सोचता हूँ, एक फोर्स का सरबरा है, एक फोर्स का सरबरा है उतर भी चुका है, तीन चार बार आइन उसने तोड़ा भी, सारी दुनिया चिल्ला उठी कि इस जनरल साहब ने फौज के सरबरा ने आइन तोड़ा है, ये किया है, सौ इल्जाम है, जजों को गिरफ्तार किया, बहुत सारी बातें हुई। लेकिन आज की सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं कर रहा हूं, उस सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहा हूं जिन्होंने उनको बुलाना चाहा, जिन्होंने उनको तलब करना चाहा, वो तलब कर सके, वो बुला सके। चले भी गए उनका ये ख्वाब ऐसे ही रह गया, वो एक फौज के एक फौज के सरबराह को नहीं बुला अपने सामने नहीं ला सके। लेकिन वो दूसरा भी आईजी एक फौज का सरबराह है, गलतियां हैं उसका तरीकेकार है, लेकिन जिस अंदाज से भी उसको किया गया है ये समझता हूँ वो तरीकेकार भी मुलाजिम नहीं। लेकिन कोर्ट का अपना अख्तियार है जैसे सूरत हाल को देखे, लेकिन उन्होंने भी एहतजाज किया, मैं भी बयान पढ़ रहा था, मुझे भी इतनी समझ में आ रही थी कि ये तमाम सख्ती बातें थी, लेकिन बहरहाल अब उनका तबादला हो चुका है जो अपना ठीक है। और ये इसी फोर्स के सरबराह के बारे में के जी जरदारी साहब की आंख का तारा थे और उनके कहने पे मुख्तलिफ काम करते आए, ये इसमें किस हद तक सदाकत है चांडियो साहब? मुझे पता नहीं कौन सी बातें हुई है, मैं जब बैठा हूँ वो बातें हो चुकी है। सिंध में हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, चीफ मिनिस्टर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं, वो पीपल्स पार्टी कायद है, उनका तल्लुक और अमल बरामद उसका तल्लुक और जो भी वास्ता होगा हुकूमत में वो जरूर होगा, मैं उसे इनकार नहीं करता, उनका जो अख्तियार है वो भी पार्टी के सरबराह तक है। सिर्फ कौन सी जमहूरी हुकूमत है जिसमें वहां नहीं, अभी आप हिंदुस्तान की मिसाल लेते थे, वजीर अजम रिपोर्ट लेके जाता था सोनिया गांधी के पास तो क्या उसका अख्तियार नहीं थी मुदाखलत होगी? मुदाखलत की बात नहीं है, सियासी हुकूमत है, जमहूरी हुकूमत है, उस पार्टी के सरबराह है। ठीक है, मैं इसी चीज को आगे फैसल वाडा साहब, आप ये जो दो फोर्सेस के सरबराहान का कंपैरिजन यहाँ पे चांडियो साहब ने किया है, जरा उस पर भी रोशनी डालिएगा और फिर साथ ही साथ तवक्कुआत क्या हैं, खासकर मैं उन नुकात के हवाले से बात कर रही हूँ जो कि रेंजर्स की अपनी रिपोर्ट में बारहा उठाए गए हैं कि किस तरीके से कितने लोगों को पकड़ा गया, तफ्तीश कैसे नाकारा रही, नाकाम होते आए, पुलिस अफसरान में कहा गया कैपेसिटी बिल्डिंग में की जरूरत पर जोर दिया गया इस डिपार्टमेंट में, आपको वो चीजें होती नजर आ रही हैं? अब देखिए सादिया साहब, पुलिस के रिफॉर्म सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट है, जो पहले भी नहीं हुए और आज भी नहीं हुए, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है पुलिस रिफॉर्म्स, उस पर ना पिछली गवर्नमेंट ने काम किया ना इस गवर्नमेंट ने काम किया ना इरादा है। जहां तक जिन लोगों को पकड़ा जाता है रेंजर्स की तरफ से वो पुलिस के हवाले कर दिए जाते हैं, पुलिस के अंदर पोलिटिसाइज है, पुलिस सबूत मिटा देती है, विटनेसेस मार देती है, फिर प्रोसिक्यूशन उसके ऊपर डबल पोलिटिसाइज है, वो केस टर्न अप करना चाहती, फिर हम ब्लेम करते हैं टीवी पे बैठ के सड़कों पे कि जजेस ने ऐसा किया, जजेस ने छोड़ दिया, तहफ्फुज़ नहीं दिया जाता। प्लस ये कि जब ऊपर टीम्स लगाई जाएं और जैसे शुरू के हमने प्रोग्राम में कहा कि एपीसीज की परचेजेस डायरेक्ट आईजी की पॉकेट में नहीं गई, मैंने पहले कहा उसमें कोई लीडरशिप के बहुत करीबी दोस्त हैं जिनका बहुत इंटरेस्ट था और वो इंटरेस्ट उनका इन्होंने पूरा करके दिया, उसमें इनको भी हिस्सा मिल गया। फिर आप जब कोई पुलिस वाला सर उठाता है, उनका भी नाम बता दें, वो लीडरशिप के करीबी दोस्त कौन है, शायद चांडियो साहब को भी सवाल से इत्तला हो, शायद उनकी भी मालूमात हो। अनवर मजीद साहब का उसमें बहुत नाम आया है एपीसी के हवाले से। और दूसरी चीज ये कि जितने अफसरों ने सर उठाया उस सर उठाने वालों को सूबा बदर कर दिया, जैसे बशीर मेमन है, नजफ मिर्जा है, इन सब की शोहरत आप खुद चेक कर लें, मतलब मैं सिंध गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं हूं, मैं सब आपको वो सब चीजें बता रहा हूं और आईजी साहब के खिलाफ सबूत भी चाहिए होंगे, क्योंकि पीटीआई का काम ही अब ये रह गया है कि वो हर चीज को और पहले आवाज उठाए, सबूत भी हम दें, सरकार ये चलाए। प्रॉब्लम ये है कि जब विल ऑफ द गवर्नमेंट या विल ऑफ द लीडरशिप नहीं होती तो ये वैक्यूम होता है। जो आज रेंजर्स काम कर रही है कोई आसमान से उतरी भी नहीं है, रेंजर्स
रेंजर्स के अंदर विल है, जो टॉप हायरार्की है उसका इंटरेस्ट नहीं है करप्शन के ऊपर, उनका कंसर्न है मुल्क को सर्व करना, प्रोटेक्ट करना, बचाना। और आईजी साहब का प्लीज क्रेडिट सिंध गवर्नमेंट को ना दिया जाए, आईजी साहब का इशू एपेक्स कमेटी में उठाया गया था, कोर कमांडर साहब ने इस चीज को रेस किया था, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मौजूद थे, उस वक्त भी इनको बचाया गया, चीफ मिनिस्टर साहब ने थोड़ी सी बात की थी, टॉप लीडरशिप ने उसको भी उनको भी साइडलाइन कर दिया था उस बारे में। तो ये सब चीजें आपके रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। जब इस हद तक आप बचाएंगे किसी को नोइंगली, और फिर हाई कोर्ट के अहाते में जो नकाब पोश डाकू एक्शन हुआ कि पुलिस वाले ही एक्शन में आए, मारपीट, ठीक है, ये अहम नुक्ता है, मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक से वापस आके डॉक्टर अरबाब उलाम रहीम साहब से मैं जानने की कोशिश करूंगी कि अगर इसी तरह सियासी मामलात आड़े आते रहे या मुख्तलिफ मसलहतें सियासी जमातों की या किसी को बचाने के लिए, किसी की स्किन सेफ करने के लिए या सियासी दबाव डाला जाता रहा, और जो फैसल वाडा साहब ने कहा कि विल ही ना हो, तो फिर मामलात कैसे सुधरेंगे, डॉक्टर साहब से जानेंगे एक वक्फे के बाद। जी प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदी डॉक्टर साहब। दो अहम नुकात, एक तो चांडियो साहब ने बड़ा इंटरेस्टिंग कंपैरिजन किया दो फोर्सेस के सरबराहान का, और दूसरा जो वाडा साहब कहते हैं कि अगर सियासी दबाव हो पुलिस अफसरान पे या सियासी मसलहतें आड़े आ जाएं या विल ही ना हो, तो वहां आपको लगता है कि हेड चेंज कर देने से किसी भी फोर्स का मामला सीधे हो सकते हैं? खैर, एक तो लीडरशिप का तो है ही है, मगर उसमें भी अगर सामने से जैसे एडी ख्वाजा साहब आए हैं, ये वो वाले काम गलत नहीं करेंगे, मुझे तो उम्मीद है। अच्छा। कि जिस तरह से एक तो इन्होंने आर्मी चीफ और डीआईजी या आईजी को कंपेरिजन, आर्मी चीफ तो पूरे मुल्क का सरबराह होता है, ये एक सूबे के पुलिस फोर्स का सरबराह है, कोई किसी आर्मी का किसी का सरबराह नहीं है। गुलाम हैदर जमाली से अगर कियानी साहब को कंपेयर करते तो शायद बात बनती बनती थी, मगर रॉयल शरीफ को या कियानी को कहे बगैर उन्होंने फोर्स का सरबराह बनाया। देखें, ये हमेशा हमारे जो सियासी लीडर है ना, ये इनको चाहिए कि आर्मी चीफ जो है ना वो डीआईजी मुल्तान हो, बस इसे आगे ना हो। हाँ, उनको मतलब डीमोरलाइज या उनको मतलब मेलाइन करना एस्टेब्लिशमेंट को, मुल्क की फोर्सेस को, मतलब शुरू कभी कहते हैं ईंट से ईंट बजा देंगे, जब फिर पड़ता है तो फिर कहते हैं हमने तो कहा ही नहीं, कल परसों ऐसी बात हुई, हमने तो ये कहा ही नहीं, हमने तो सियासी लोगों को, उसमें जनरलों के नाम लिए गए कि हम तो 70 से लेके जनरलों की लिस्ट लाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, फिर अपने बयानों से मुकर जाते हैं। आज चांडियो साहब फिर वही बात कर रहे हैं कि आर्मी का ये, आर्मी का वो। अब इनको अगर आर्मी चीफ डीआईजी मुल्तान चाहिए तो फिर तो ये नहीं हो सकता। आर्मी चीफ होता है, एक फोर्स का कमांडर होता है। जब बादशाहत होती थी उस वक्त भी कमांडर का बादशाह ख्याल करता था, क्योंकि मुसल्ला फोर्स है, वो उसको इस तरह से बेइज्जत नहीं करता था कि उसको पड़ जाए। उस तरह रिवोल्ट होता था जब बादशाह और उसके कमांडर का अगर हो जाता था, जो उनका चीफ, जो वो कह भी रहे थे कि आइन तोड़ने वाली बात पर, और अदालत ने फिर समन भी किया, मुशर्रफ साहब की भी बात की, जब हमारे लोग इस तरह के काम करेंगे तो कौन रोकेगा फिर, यहाँ तो कोई रोकने वाला। हाँ, ये जिम्मेदारी फोर्सेस की है, इंटरनल सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी, आपके वाटर सिक्योरिटीज, मईशत की खराब हाली हो, अगर मुल्क बिल्कुल बैठ जाएगा रशिया की तरह तो क्या होगा। इन चीज़ों को अगर वो नज़र नहीं रखेंगे, ये तो उसको ठीक करना चाह रहे हैं ना, पॉइंट आउट कर रहे हैं। अब कोर्ट भी अगर कह रही है कि इसको ठीक करो तो कोर्टें भी खराब हो गई। तो अब ये जो कंपैरिजन है चांडियो साहब, इससे जरा बाहर निकलकर एक वाइडर पर्सपेक्टिव पे बात करते हैं, और मैं फिर से अदालत की इसलिए बात कर रही हूं क्योंकि अदालत में काफी इस हवाले से सबूत रखे गए, रिपोर्ट्स पेश की गई। अब उन्हीं वहीं पर बताया जाता है, अदालत ही कहती है कि जी जिस शहर में, कराची का जिक्र करते हुए, कि 37,000 मफरूर घूम रहे हैं, नाकिस तफ्तीश होती है पुलिस की तरफ से, उसके बाद फिर क्योंकि अदालतों को जमानतें देना पड़ जाती हैं, तफ्तीश में कोई चीज अदालत के सामने नहीं आती, कोई चीज साबित नहीं हो पाती, तो ऐसे में जो रेंजर्स ने इख्तियारात की बात की कि अपने थाने हो, हमारा अपना एफआईआर का इंदराज हो, चालान पेश करने का जो इख्तियार मांगा गया, जिस पर कानून साजी की तरफ, आप लोगों की तरफ, लेजिस्लेटर्स की तरफ बात कर दी गई, क्या इस इख्तियार को बढ़ाने के लिए कानून साजी की तरफ भी कोई गौर किया जा सकता है, अगर इससे वाकई में ना सिर्फ सिंध का बल्कि पूरे मुल्क का फायदा होता है, अमन अमान की सूरत हाल बेहतर होती है? पहले आपको सवाल का जवाब देता हूं, लेकिन एक मिनट के लिए मैं अरबाब साहब की बात पे जरूर बात करना चाहता हूं। अरबाब साहब समझे नहीं जी, अरबाब नहीं समझे जो मैंने कहा, वो उन्होंने समझा नहीं या सुना नहीं। और जब मैंने ये बात नहीं की कि मैंने बिल्कुल समझा है सुना है,
आपने आर्मी चीफ की बात की ना, कोई भी आर्मी चीफ आपको बीमारी है बीच में बोलने की और अपनी बात करने की, सुनना आपकी सलाह, आपको भी बीमारी मेरे से ज्यादा बड़ी है, गलतमी से बात करो। आप इतने बड़े नहीं कि हर आदमी के मुदाखलत से सुन ले आप। मैंने ये बात नहीं की, हाँ जी मैंने ये कहा, सुन ले पहले, मैंने ये बात कि मैंने नहीं कहा कि इस जनरल राय शरीफ का या मैंने क्या नहीं, ऐसे मैंने नहीं कहा। मैंने कहा परवेज मुशर्रफ साहब उतरे हुए जनरल थे, लेकिन उनका भी किस अंदाज से कमजोरी को कभी नहीं जाहिर किया गया। अब अरबाब साहब ने खुद भी मिसाल दे दी कि क्याली साहब से मिसाल दे सकते हो जमाल की, इसका मतलब आईजी का खुद दे दे किसी जनरल के साथ मुकाबला कर ले। मैंने ये कहा ही नहीं है, मैंने कहा है वो फोर्स का सरबरा था, जिस अंदाज से उससे बातचीत हुई है उसका थोड़ा ख्याल करना चाहिए। मैं उनके फैसले से इख्तलाफ कर नहीं रहा हूं, मैंने उनके इल्जाम को डिफेंड किया नहीं है, मैंने सीधी सादी बात की है। अब इन्होंने हम पर इल्जाम लगाने शुरू किए हैं, इनकी जो अहल हुकूमत, इनकी जो ईमानदार हुकूमत, इनकी जो शानदार हुकूमत है जिनके लोग अभी भी उसको याद करते हैं, ये आइडियल हुकूमत थी सिर्फ की जिसमें 47 सिंह दुश्मन फैसले हुए हैं। आपकी बात मैं जानता हूं आपको। अब दूसरी बात ले लें, दूसरी बात ये है रेंजर ने जो फैसला इनको खामोश कराए, इनको तकलीफ है बहुत, ये बात नहीं करें। जी जानू साहब आप बात करें, वो रेंजर्स वाली बात पर चले आ जाएं, वो जो इख्तियार मांग रहे हैं और अदालत कानून साजी की बात करती है कि अदालत का इख्तियार ही नहीं है, रेंजर का जो इख्तियार है उसको तो कोर्ट ने भी कहा कि ये तरीकेकार नहीं है, इसके लिए कानून साजी होगी। कानून के मुताबिक थाने पुलिस के इन्वेस्टिगेशन है, ये अगर गलतियां हैं, एपेक्स में ये बात आई है, एपेक्स में ये बात आई है कि जिस हवाले से प्रोसिक्यूशन है, सबसे बड़ा जोर आया है प्रोसिक्यूशन, तो उसकी की दुरुस्ती के लिए फैसले किए जा सकते हैं, फैसले किए भी हैं, प्रोसिक्यूटर उठाए हैं और उनके सेटअप में उनके काम करने के तरीकेकार में बहुत तब्दीली लाई गई है, वो किया जा सकता है। लेकिन एक जमहूरी हुकूमत में, एक शासी हुकूमत में बिल्कुल ही अलग एक हुकूमत बना दी जाए, एक निजामी थानों का पुलिस का अलग किया जाए, ये काबिल कबूल नहीं है। अगर काबिल कबूल होता तो सुप्रीम कोर्ट आर्डर दे देती, तो उन्होंने कहा कि जनाब जाए। मेरा ख्याल है सिविलियन हुकूमत में, जमहूरी सेक्टर में ये अख्तियार दिए नहीं जा सकते। हाँ, अगर सिविल हुकूमत के इंतजाम में खराबी है तो उसमें दुरुस्ती की जा सकती है। पाकिस्तान की फौज भी हमारा इदारा नहीं क्या? वो भी हमारा इदारा है। एपेक्स में वो बैठे हैं, काले दारे बैठे, जो सिफारिशात करते हैं उस पर अमल दरामद होता है। अब नए आईजी आए, सिर्फ हमारे दोस्तों तजिया निगारों को नहीं, पूरे सिंध के लोगों में उनका नाम है, उनका एक एहतराम है एडी ख्वाजा साहब का। अब उनसे भी तौकात लोगों की है, मैं समझता हूँ अल्लाह करेगा वो तौकात पूरी होगी, लेकिन मुझे डर है ये जो अभी शायद अकुल लोग बैठे तजिया कर रहे हैं, ये आने वाले दिनों में एडी ख्वाजा पे भी बोलेंगे। आप देखिएगा, ये इनकार तो रखिएगा मसला, क्योंकि इनकी ख्वाहिश है सिर्फ हुकूमत के खिलाफ अमल जाए। अच्छा, आपको ऐसा क्यों लग रहा है वैसे चांडियो साहब, क्योंकि तीन नाम गए विफाकी हुकूमत को आईजी सिंध के ओहदे के लिए और उन्हीं में से एक नाम इनका था और इनको ही चूज कर लिया गया, बट आपको क्यों लग रहा है कि इनकी शख्सियत पर भी या इनकी कारकर्दगी पर भी कल को बातें होना शुरू हो जाएंगी? हाँ ठीक, अच्छा वो बताए, अच्छा आवाज आपकी मुझे सही से नहीं पहुंच रही, एक ब्रेक लेती हूं और ब्रेक से वापस आकर फैसल वाडा साहब से ये भी जानने की कोशिश करेंगे जो चांडियो साहब ने यहाँ पर, जी आप भी जरूर रिस्पॉन्ड कीजिएगा, चांडियो साहब ने जो कहा है और ये कि दो हुकूमतें चलाने के मुतरादिफ होगा अगर इख्तियारात रेंजर्स को दे दिए जाते हैं, या फिर अगर कहीं पर अमन अमान की सूरत हाल में बेहतरी लाने के लिए हमारे कानून साजों को ये काम करना पड़ता है, हमारे सियासतदानों के कोर्ट में बॉल जो है अदालत ने अब डाल दिया है, क्या इस पर वाकई में कोई पेशरफ्त मुमकिन है आने वाले दिनों में इस मुल्क की बेहतरी के लिए, सिंध की बेहतरी के लिए? इस पर भी बात होगी एक वक्फे के बाद। जी वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। डॉक्टर साहब, यू वांट टू रिस्पॉन्ड फर्स्ट? हाँ जी, वो जिस तरह से चांडियो साहब बात कर रहे थे, ये तो जुल्फिकार मिर्जा ही इनके साथ सही बात कर सकता है, शुजर नसल निकाल सकते हैं इनके। बाकी बात यह है कि जो एडी ख्वाजा साहब हैं अच्छे आदमी हैं, अगर वो गलत काम करेंगे इनके कहने पे तो लोग बातें करेंगे। वो कह रहे हैं आज आप तारीफ कर रहे हैं, कल को नहीं, अगर गलत काम कोई भी करेगा, कोई भी गलत काम करेगा उसके लिए लोग कहेंगे, मगर अभी तक तो उनकी रेपुटेशन अच्छी है ना, उनको काम करने दें, उनकी मर्जी से थोड़ी आया है ये, तो फेडरल गवर्नमेंट ने भेजा जो पहले ये कबूल नहीं करते रहे हैं।
लेकिन तीन नाम तो इन्होंने ही भेजे ना, इसमें दो नाम और कौन थे, और कौन दो नाम वो भी चांडियो साहब से पूछते हैं और दो नाम मुझे नहीं पता। बहरहाल ये अच्छी चॉइस है, अगर इन्होंने उसको एक्सेप्ट कर लिया है, फेडरल गवर्नमेंट ने भेजा है, इन्होंने ही लिस्ट भेजी है, मुझे तो जहां तक अंदाजा होता है इन्होंने खुद से नहीं दी होगी, ये तो जमाली को किसी सूरत नहीं हटाना चाहते होंगे, कोर्ट ने कहा है, और ये भी कहीं से लिस्ट इनको गई होगी तो इन्होंने या कोर्ट से गई हो या फेडरल गवर्नमेंट ने खुद कहा हो कि ये नाम भेजें, ये प्रोसेस ही हुआ है। बाकी ये अच्छा वैसे क्विकली इफ आई मे आस्क चांडियो साहब, ये कभी भी ये जो लिस्ट की बात कर रहे हैं ये वाकई में कहां से आई, वो जो सूबाई हुकूमत ने तीन नामों की, और सब जानना भी चाह रहे हैं कि बाकी दो नाम कौन से थे, क्योंकि वो दो नाम मंजर आम पर नहीं आ सके। आदी साहब, सबसे पहले तो मैं एडी ख्वाजा साहब के हवाले से बात कर लूं जो चांडियो साहब ने बात की है। एडी ख्वाजा साहब इज अ वेल रिप्यूटेड मैन, बड़े अपराइट ऑफिसर हैं, उनके खिलाफ और वो बाज बेजमीर आदमी नहीं है, ना वो बड़े बड़े घटिया काम करेंगे, यहां तक तो क्लियर है। लेकिन अगर आप एडी ख्वाजा साहब, आईजी साहब और सीसीपीओ जो हैं मुश्ताक मेहर साहब, इन दोनों को अपनी मनमानी के एसएसपीज, डीएसपीज, एसएचओज, अपनी मर्जी के इन इनकॉम्पिटेंट लोग देंगे तो उनका मलबा इन पर जरूर गिर सकता है, और उसको हम बार बार याद दहानी करते रहेंगे, उस इशू पे भी हम रेज करेंगे आवाज, क्योंकि एज गवर्नमेंट ऑफिशियल्स वो नहीं कर सकते। प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि जैसे आपने, मैंने आपको लिस्ट बताई ईमानदार डीआईजीज की, उनका प्रॉब्लम ये, वो अपनी ईमान को भी संभाल रहे हैं, पब्लिक को इंसाफ भी दे रहे हैं, अपनी जिंदगियों को मुश्किल में भी डाल रहे हैं, और फिर अपने ही फोर्स के अफसरों के और ऑफिस एनवायरमेंट के अंदर सफोकेट हो रहे हैं, तो उनके पास तो एक ही रास्ता है, खुदकुशी कर लें, नंबर वन। नंबर टू, ये जो आपने कहा कि जो लिस्ट गई है, बिल्कुल सही है अरबाब साहब का तज्जिया कि वो जमाली साहब को किसी सूरत में निकालना नहीं चाहते थे। इवन जब सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा, तब भी उन्होंने रिजिस्ट किया, माफी मांगी, फिर ये भी कहा कि आप बायस्ड हैं, आप बायस्ड हैं इसलिए आप हमारे खिलाफ ये बात करें। मतलब आप कभी सोच सकते, तस्वर कर सकते, कोर्ट में खड़े होकर आई जी जुरत करे कि वो जज साहब को कहे कि आप बायस्ड हैं क्योंकि आप मेरे खिलाफ, मेरी माफी नहीं मांग रहे, मेरी माफी नहीं कबूल कर रहे। एंड देयर इज अ रीजन फॉर इट, कि उन्होंने माफी क्यों नहीं कबूल की, कि एक गलती नहीं थी, एक करोड़ गलतियां थी। फिर आप अगर आ जाएं उनके गनमैन अकबर के ऊपर, एवरीबडी नोज के वो कौन से अड्डे चला रहे थे और क्या कुछ नहीं हो रहा था। ये तो मैं वो चीजें बोल रहा हूं जो गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं, लेकिन मैं बता रहा हूं आपको। आप आखिरी चीज पे आ जाएं कि और बाकी नाम, ये फोर्स नाम जो है उसमें एक इनका नाम था और एक उससे पहले आई जी रह चुके हैं महमूद साहब, आई एम जस्ट फॉरगेटिंग हिज फर्स्ट नेम, इकबाल महमूद साहब, इकबाल महमूद साहब का नाम गया, ये दो नाम थे, और एक पैरेलल इन्होंने अपनी मर्जी से एक नाम चलाना चाह, वो नाम फर्स्ट हाफ में रिजेक्ट हो गया मेरे ख्याल से, इफ आई एम नॉट रॉन्ग थर्ड वो सनाउला अब्बासी साहब। तीनों अपनी क्रेडेंशियल्स के अंदर मोर और लेस आगे पीछे ही थे, बट जो फेडरल गवर्नमेंट और बाकी एपेक्स कमिटी के जो लोग थे वो कंफर्टेबल ज्यादा थे ऑन द रेपुटेशन ऑफ एडी ख्वाजा, तो उसी लिए वो नाम फाइनलाइज हुआ। तो इसमें कोई ढकी छुपी और खामोशी से बात करनी चाहिए, इसमें एपेक्स कमेटी का इंडोर्समेंट है, कोर कमांडर साहब सही है। वैसे ठीक है, ये नुक्ता मैं जरा चांडियो साहब से भी पूछ लूं। चांडियो साहब, ये जो बात की जा रही है कि सिंध हुकूमत, पीपल्स पार्टी की हुकूमत हरगिज हरगिज जमाली साहब को हटाना नहीं चाहती थी, तो ये यका या क्या हुआ जो वफाकी हुकूमत भी कह रही है कि हमने सिंध हुकूमत की मुशावरत से ही एडी ख्वाजा साहब को लगाया है, या आपका जो टिल्ट है या पार्टी चाह किसी और को रही थी जो फैसल वाडा साहब ने तीन नाम भी यहां पर गिनवाए? ये हैरत अंगेज बात है और गैर जरूरी बात पे तबसरा है। सिंध हुकूमत का एक अफसर था, वो उनको पसंद करते थे, वो लगा रहे थे, ठीक है। अब अगर किसी मामला से सुप्रीम कोर्ट ने कोई नोटिस ले लिया और किसी भी हालात में, अगर हालातों में वो तब्दील हो गई तो कोई बड़ी बात नहीं है, रूटीन का काम है, होते ही रहते, कोई बहुत सारे फैसले हुकूमत के पसंद से भी नहीं होते। इस्तेहकाक है सिंध हुकूमत का कि वो नाम दे, उन्होंने नाम दिया, इसीलिए वफाकी हुकूमत को कहना है बड़ा कि भाई सिंध हुकूमत ने नाम दिया है। एडी ख्वाजा पे हमें किसी को भी एतराज नहीं है, सिंध का कोई आदमी एडी ख्वाजा पे एतराज कर ही नहीं रहा है, सिंध हुकूमत क्यों करेगी? लिहाजा हमारी उनको दुआएं, और वो इंतहाई मोहतरम नाम है सिंध पुलिस का, ख्वाजा साहब का नाम, अब भाई साहब का और नाम भी है, अब वो हमारी मर्जी, आपकी तो मर्जी नहीं है, और नाम आपकी भी है, लेकिन चलेगी आपकी क्यों, आप है कौन, आपका पूछे हम, हमारी मर्जी थी, जी पहले क्यों नहीं रखा एडी ख्वाजा साहब, एडी ख्वाजा पे किसी को एतराज नहीं, वो इनकी ये बादशाह, इनको इनको छोड़े, ये आजकल ठीक नहीं है,
तो अख्तियार है सिंध हुकूमत का, उन्होंने नाम दिया है। ठीक, तो आजकल आप नहीं है, हम तो ठीक है, आजकल आपकी सेहत खराब हो रही है। सेहत इनकी खराब हो रही है, बीमार है, इनको क्या हुआ है? ये कह रहे हैं हमें बीमारी हो गई है, ये बीमारी लग गई है, इनकी तबीयत सही नहीं है। ये किसी को बोलने नहीं देते, ये जब भी बैठते हैं खुद ही बोलते हैं। ये सारे दोस्त इसमें तंग हैं कि यार अरबाब साहब किसी को बोलने देते खुद बोल रहे हैं। तो एडी ख्वाजा का नाम भी सिंध पुलिस ने दिया है। देखिए बोल रहे हैं, देखिए बोल रहे हैं, देखिए बोल रहे हैं, एडी ख्वाजा साहब का नाम नहीं, आप नहीं बोल रहे ख्वाजा साहब जी, अब तो बोलने जी ख्वाजा साहब, इनका ही मोहतरम नाम है सिंध पुलिस का। देखो फिर बोलेंगे, बोला जरूर बोलेंगे, ख्वाजा साहब इनका ही मोहतरम नाम है सिंध पुलिस का। वो हो गए, हम उनके लिए दुआगू है, बेहतर हुआ है। सूरत हाल पे तजिया करते हुए मैंने बात की थी, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं कि हम इनके लिए कोई मुश्किलात पैदा करेंगे। आईजी की कामयाबी सिंध हुकूमत की कामयाबी है, मेरा ख्याल है इस पे कोई तजिया ही बेकार है। और हम ये अच्छी बात की आपने कि आईजी कामयाब होगा तो सिंध हुकूमत की ही कामयाबी होगी, लेकिन अब उसी सिंध हुकूमत जिसकी हम बात कर रहे हैं। ठीक है, बिल्कुल सही है चांडियो डॉक्टर साहब, ये जो बात की गई, चांडियो साहब ने अल्फाज इस्तेमाल किए थे कि क्या दो हुकूमतें पैरेलल चलने लग पड़ेंगी जब रेंजर्स को इख्तियार देने या उनके अपने थाने या जिस तरीके से वो डिमांड कर रहे हैं एफआईआर और चालान इंदराज कराने के इख्तियार कोर्ट ने नहीं दिए, क्योंकि कोर्ट ने कहा कि हमारा दायरा इख्तियार नहीं है ना, कानून साजी होगी, कानून साजी की जाए, वो इनके कोर्ट में बॉल चला गया, तो इस पे होगी कानून साजी। देखेंगे, ये फोर्सेस को बुलाने वाला कानून भी यहीं से असेंबली ने, नेशनल असेंबली ने पास किया, पावर दिए गए, पावर तो असेंबली देती है ना। कोर्ट अगर कानून होता तो कोर्ट आज ऑर्डर देते थी, कोर्ट तो चाह रही थी, मगर कोर्ट आउट ऑफ वे तो जाना नहीं, कानून साजी इनको करनी पड़ेगी। आज तो कह रहे हैं करेंगे, एपेक्स कमेटी कहेंगे तो करेंगे, जैसे आईजी को रख लिया आज, पहले भी एपेक्स कमेटी इधर असेंबली के अंदर कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें फैसला हुआ, सारी पार्टियों ने किया, उसके बाद असेंबली में हुआ, असेंबली ने ये कानून पास किया तो हुआ है ना। अब रेंजर्स को बुला के बैठे हैं मगर उनको काम नहीं करने दे रहे, काम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि वो करप्शन पकड़ रही है, दहशतगर्दी, मनी लॉन्ड्रिंग। अब अगर वो पकड़ गए मेरी बात सुन ले, बात इन पे आती है, इसलिए वो नहीं करने दे रहे हैं काम। वक्त भी मेरे पास खत्म, प्रोसिक्यूटर क्यों नहीं रख रहे हैं ये उनके रेंजर्स के कहने पे? एक सादिया बीबी एक बात सुन ले, एक बात जरूरी है, जुमला प्लीज, एक वजह जरूरी है, एक वजह जरूरी है, वो सुन ले। सिंध हुकूमत अभी तो बीच में बोलते हैं ना, तस्दीक के साथ बोलते हैं तो गुनाह हो जाता है। सिंध हुकूमत ने एक ही नाम दिया, सिंध हुकूमत ने एक ही नाम दिया है, अच्छा। वो एडी ख्वाजे का नाम है, दो नाम दिए ही नहीं है, एक ही नाम है एडी ख्वाजा साहब का, वो सिंध हुकूमत ने दिया है, वो अच्छा, कबूल हुआ है। एक और, एक और, सही है, सही है, तीन नाम चल रहे थे कि सिंध हुकूमत की तरफ से तीन नाम दिए गए, लेकिन आप कहते हैं एक ही नाम दिया। आखिर में हाँ या ना फैसल वाडा साहब, आप इस तरह की कानून साजी को सपोर्ट करेंगे जो रेंजर्स ने इख्तियार मांगे हैं और जिस पे अदालत ने भी कहा कि दायरा कार जो है वो कानून साजों का है? बिल्कुल होना चाहिए, जब आप पुलिस काम नहीं करेगी तो कोई किसी ने तो काम करना है, जब वैक्यूम आप देंगे तो किसी ने काम कर, रेंज अच्छा काम कर, आप लोग इसको पीटीआई भी यानी सपोर्ट करती है। फैसल वाडा साहब बहुत बहुत शुक्रिया, मौला बख्श चांडियो साहब आपका भी शुक्रिया, डॉक्टर अरबाब गुलाम रहीम साहब आपका भी शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।